अस्सलामुअलैकुम। टैग नंबर S02 चीने प्रिंट में थोड़ा सा काला प्रिंट है। कोहान इसकी आप देखें ज़बरदस्त, फेस ब्यूटी भी ज़बरदस्त है, सींग बिल्कुल नहीं है, हाइट वाला जानवर है। फार सेल है S&M कैटल फार्म एंड पलाई सेंटर पे इस वक्त ये जानवर मौजूद है। जो भाई भी इंटरेस्टेड है, नंबर स्क्रीन पे चल रहा है, आप इस नंबर पे पूरे इत्मीनान, तसल्ली, भरोसे के साथ रब्ता कर सकते हैं। मुनासिब कीमत पे ये जानवर आपको मिल सकता है। आप इस जानवर की गुलाइयाँ देखें, सुबहान अल्लाह, ज़बरदस्त चीज़ है। जैसे ओके वाला जानवर होता है वैसा ही जानवर है, हाइट वाला बछड़ा, ज़बरदस्त चीज़।